जी सी एम मान साहब ने हमें आश्वासन दिया है कि वो हमारे को जस्टिस देंगे उन्होंने एज अ मेरे को गाड़ी में छोड़ते हुए मेरे सिर में हाथ रख के बोला कि आपको जस्टिस मिलेगा और आपको पंजाब की बेटी खाली हाथ नहीं जाएगी और आज उन्होंने मैंने जो कल मांग करी थी कि पंजाब की बेटी को खाली हाथ ना जाना दिया जाए उन्होंने आज मुझे आज आश्वासन दे के भेजा है कि शाम को छह बजे तक इस चीज़ का सबको नतीजा मिल जाए जी डिमांड हमारी वही थी कि जो हमारी तीन थी एफआईआर और इनको अरेस्ट किया जाए या इनको ये दूसरी हमारी ये डिमांड थी कि एसएसपी नानक को पोस्टिंग किया जाए बिकॉज ये सारा लॉ एंड ऑर्डर उनका खराब किया हुआ था तीसरी हमारी डिमांड थी कि सीबीआई इंक्वायरी वो सारी चीज़ें उन्होंने बोला है हमें आश्वासन दिया है कि हर एक चीज हमारे सेटिस्फैक्शन में वो करेंगे और हमने उनको भी वादा किया है कि जहाँ भी पंजाब में अगर उन्होंने आज जस्टिस दिया तो हम जहाँ भी वो वो कहेंगे हम उनके साथ खड़े हैं मगर हम पंजाब को सुधार हारने के लिए उनके साथ खड़े हैं जहाँ भी हमारी जरूरत पड़ी सैनिक समेत जितने भी हमारे समय ये हैं सैनिक संगठन हैं वो उनके साथ खड़े हैं पंजाब को एक पीसफुल स्टेट बनाने हाँ, के लिए। देता मैं। जी शाम छः बजे और मैं पहले सारे मीडिया का भी वापस एक बार थैंक्स कराँगी लोगों ने इस लड़ ज जंगे नाल साथ देता है। सारे मेरे सैनिक भा जेड़े उन्होंने मेरे ते मेरे अफसर तू भी पहले ਐ ਮੇਰੇ ਪ੍ਰਾਣ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਮੇਰਾ ਸਾਥ ਦਿੱਤਾ ਮੈਂ ਪਹਿਲੇ ਆਪਣੇ ਅਫਸਰਾਂ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਨੀਆਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਪ੍ਰਗਤੀ ਸੁਵਿਧਾ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਮੇਰਾ ਸਾਥ 1 ਮਿੰਟ ਲਈ ਪਹਿਲੇ ਦਿਨ ਤੋਂ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਖੜੇ ਹੋਣ ਪੂਰੀ ਜਥਾ ਕਮੇਟੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਕੱਠੇ ਕਰਕੇ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਖੜੇ ਹੋਣ ਅੱਜ ਵੀ ਇਹੋ ਗੱਲ ਕਹੀ ਹੈ ਅਗਰ ਤਾਨੂੰ ਇਨਸਾਫ ਨਹੀਂ ਮਿਲਿਆ ਤਾਂ ਜਬ ਤੱਕ ਤਾਨੂੰ ਇਨਸਾਫ ਨਹੀਂ ਮਿਲੇਗਾ ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਤਾਰੇ ਨਾਲ ਸ਼ਾਮ 6 ਵਜੇ ਤੱਕ ਕਿਹੜੀ ਕਿਹੜੀ ਮੰਗ ਹੈ ਤੁਹਾਡੀ ਮੰਨ ਲਓ ਜੀ ਮੰਗ ਤਾਂ ਮੈਂ ਦੱਸ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਸਾਡੀ ਕੋਈ ਨਵੀਂ ਮੰਗ ਨਹੀਂ ਹੈ ਉਹੀ ਮੰਗਣ ਜਿਹੜੀ ਪਹਿਲੇ ਵੀ ਦੱਸੀਆਂ ਸੀਗੀਆਂ ਅਸੀਂ ਹੁਣ ਸ਼ਾਮ ਨੂੰ 6 ਵਜੇ ਤੱਕ ਵ एंड आई थैंक्स प्रगुन मान जी टू लिसन टू मी एंड एंडी अपील जो उन्होंने एक्सेप्ट किया आई एम वेरी थैंकफुल टू हिम जी सी एम मान साहब ने हमें आश्वासन दिया है कि वो हमारे को जस्टिस देंगे उन्होंने एज अ मेरे को गाड़ी में छोड़ते हुए मेरे सिर में हाथ रख के बोला कि आपको जस्टिस मिलेगा और आपको पंजाब की बेटी खाली हाथ नहीं जाएगी और आज उन्होंने मैंने जो कल मांग करी थी कि पंजाब की बेटी को खाली हाथ ना जाना दिया जाए उन्होंने ने आज मुझे आश्वासन दे के भेजा है कि शाम को छह बजे तक इस चीज का आप सबको नतीजा मिल जाए डिमांड हमारी वही थी कि जो हमारी तीन थी FIR और इनको अरेस्ट किया जाए या इनको ये दूसरी हमारी ये डिमांड थी कि एस एस नानक को पोस्टिंग किया जाए बिकॉज ये सारा लॉ एंड ऑर्डर उनका खराब किया हुआ था तीसरी हमारी डिमांड थी कि सी बी इंक्वायरी वो सारी चीजें उन्होंने बोला है हमें आश्वासन दिया है कि हर एक चीज हमारे सेटिस्फैक्शन में वो करेंगे और हमने को भी वादा किया है कि जहाँ भी पंजाब में अगर उन्होंने आज जस्टिस दिया तो हम जहाँ भी वो लोग कहेंगे हम उनके साथ खड़े हैं मगर हम पंजाब को सुधारने के लिए उनके साथ खड़े हैं जहाँ भी हमारी जरूरत पड़ी सैनिक समेत जितने भी हमारे समय ये है सैनिक संगठन है वो उनके साथ खड़े हैं पंजाब को एक पीसफुल स्टेट बनाने के लिए जी शाम न छह बजे और मैं पहले सारे मीडिया का भी वापस एक बार थैंक्स कराँगी लोगों ने इस लड़ जंग साथ है सारे मेरे सैनिक भ्रा जो उन्होंने मेरे ते मेरे अफसर तू पहले ਐ ਮੇਰੇ ਪ੍ਰਾਇਨ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਮੇਰਾ ਸਾਥ ਦਿੱਤਾ ਮੈਂ ਪਹਿਲੇ ਆਪਣੇ ਆਫਸਰਾਂ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਨੀਆਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਪ੍ਰਗਤੀ ਸੁਵਿਧਾ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਮੇਰਾ ਸਾਥ 1 ਮਿੰਟ ਲਈ ਪਹਿਲੇ ਦਿਨ ਤੋਂ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਖੜੇ ਹੋਏ ਪੂਰੀ ਜਥਾ ਕਮੇਟੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਕੱਠੇ ਕਰਕੇ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਖੜੇ ਹੋਏ ਅੱਜ ਵੀ ਇਹੋ ਗੱਲ ਕਹੀ ਹੈ ਅਗਰ ਤਾਨੂੰ ਇਨਸਾਫ ਨਹੀਂ ਮਿਲਿਆ ਤਾਂ ਜਬ ਤੱਕ ਤਾਨੂੰ ਇਨਸਾਫ ਨਹੀਂ ਮਿਲੇਗਾ ਅਸੀਂ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਸ਼ਾਮ 6 ਵਜੇ ਤੱਕ ਕਿਹੜੀ ਕਿਹੜੀ ਮੰਗ ਹੈ ਤੁਹਾਡੀ ਮੰਗ ਜੀ ਮੰਗ ਤਾਂ ਮੈਂ ਦੱਸ ਦਿੱਤੀ ਆ ਸਾਡੀ ਕੋਈ ਨਵੀਂ ਮੰਗ ਨਹੀਂ ਆ ਉਹੀ ਮੰਗਣ ਜਿਹੜੀ ਪਹਿਲੇ ਵੀ ਦੱਸਿਆ ਸੀਗੀ ਅਸੀਂ ਹੁਣ ਸ਼ਾਮ ਨੂੰ 6 ਵਜੇ ਤੱਕ ਵੇਟ ਕਰਦੇ ਆਂ ਐਂਡ ਆਈ ਥੈਂਕਸ ਪ੍ਰਗਨਮਾਨ ਜੀ ਟੂ ਲਿਸਨ ਟੂ ਮੀ ਐਂਡ ਸਾਡੀ ਅਪੀਲ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਐਕਸੈਪਟ ਕੀਤਾ ਆਈ ਐਮ ਵੈਰੀ ਥੈਂਕਫੁਲ ਟੂ ਹਿਮ ਕਰਨਲ ਬਾਟ ਦੇ